एक लड़का और एक तोता शहर से लौटते समय रास्ते में एक घायल बिल्ली का बच्चा देखते हैं। वह बच्चा दर्द से म्याऊं कर रहा था। लड़का और तोता बिना देर किए उसे उठाकर घर ले आते हैं। घर पहुंचकर दोनों मिलकर उसकी देखभाल करते हैं। कुछ दिनों में बिल्ली का बच्चा पूरी तरह ठीक हो जाता है। यह देखकर लड़का और तोता बहुत खुश होते हैं, लेकिन बिल्ली का बच्चा रोने लगता है।